गुड इवनिंग डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू द इंग्लिश स्टडी चैनल। आज क्लास 10th की थर्ड पोएम की ओर चलते हैं, जिसका शीर्षक है द विलेज सॉन्ग, गांव का गीत। और इसकी लेखिका हैं सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू प्रसिद्ध चेहरा है भारत का। इनको नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। ये इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रेसिडेंट भी थी। महात्मा गांधी इनके मेंटर थे और शी वाज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश। देखते हैं पोएम में क्या दिया है इन्होंने। ये जो पोएम है विलेज सॉन्ग, एक फोक लिरिक है जो प्रश्न और उत्तर की विधि में लिखी गई है, ड्रामेटिक वे में लिखी गई है। इसका डायलॉग एक माँ और उसकी बच्ची के बीच है। माँ भौतिकवादी संसार की ओर अपनी बच्ची को जीने के लिए प्रेरित करती है, किंतु बच्ची प्रकृति के स्वच्छंद वातावरण से मंत्रमुग्ध होती है और वह प्राकृतिक परिदृश्य में ही रहना चाहती है। देखते हैं, टेक्स्ट की ओर चलते हैं। हनी चाइल्ड, वेदर आर यू गोइंग? वुड यू कास्ट योर ज्वेल्स all to the breezes blowing? Would you leave the mother who on golden grain has fed you? Would you grieve the lover who is riding forth to wed you? Honey child, प्रिय बच्ची, वेदर कहाँ, कास्ट फेंकना, ज्वेल्स आभूषण, ब्रीजेज समीर ठंडी वायु, ब्लोइंग बहना, लीव छोड़ना, गोल्डन ग्रेन स्वर्णिम दाने अर्थात गेहूं, हैज़ फेड खिलाना, ग्रीव दुखी होना, दुखी करना, लवर प्रेमी, राइडिंग फोर्थ, राइडिंग मीन्स होता है घोड़े पर सवारी करना, फोर्थ माने आगे, और वेड विवाह करना, शादी करना। अर्थ देखते हैं। हनी चाइल्ड, माँ अपनी बच्ची से कह रही है, प्रिय बच्ची, वेदर आर यू गोइंग? तुम कहाँ जा रही हो? Would you cast your jewels all to the breezes blowing? क्या तुम अपने सभी आभूषणों को बहती हुई शीतल मंद सुगंधित वायु में फेंक दोगी? क्या तुम अपने सभी आभूषणों को वायु में फेंक दोगी? Would you leave the mother? क्या तुम अपनी माँ को छोड़ दोगी? Who on golden grain has fed you? जिसने तुमको स्वर्णिम दाने खिला करके पाला पोषा, क्या तुम उस माँ को छोड़ दोगी? Would you grieve the lover? क्या तुम उस प्रेमी को दुख पहुँचाओगी? Who is riding forth to wed you? जो घोड़े पर सवार होकर तुमसे विवाह करने के लिए आ रहा है, क्या तुम उसे दुख दोगी? ये माँ अपनी बच्ची से कहती है और बच्ची अब अगली पंक्तियों में उसका उत्तर देती है। मदर माइन, टू द वाइल्ड फॉरेस्ट आई एम गोइंग। मदर माइन माने मेरी, वेयर अपॉन द चंपा बोझ, चंपा पुष्प का नाम है, बोझ माने शाखाएं, चंपा बड्स चंपा की कलियां,
आर ब्लोइंग माने खिलना फूलना। द कोयल haunted river isles where lotus lilies glisten, the voices of the fairy folk are calling me, oh listen। द कोयल haunted, जहाँ कोयल कूकती हैं, कूकू की आवाज करती हैं। रिवर आइल्स, आइल्स माने होता है द्वीप, समूह की नदियाँ। वेयर लोटस लिलीज ग्लिसन, जहाँ लोटस कमल, लिलीज कुमुदनी, ग्लिसन माने चमकना। द वॉइसेस ऑफ द फेरी फॉक, फेरी मीन्स परी, फॉक माने समूह, फेरी फॉक परियों का समूह। आर कॉलिंग मी, ओ लिशन। अर्थ देखते हैं। बच्ची अपनी माँ को जवाब देती है। जो प्रश्न माँ ने रखे थे अपनी बच्ची के सामने, प्रश्न क्या थे कि प्रिय बच्ची तुम कहाँ जा रही हो? क्या तुम अपने सभी आभूषणों को हवा में फेंक दोगी? क्या तुम अपनी माँ को छोड़ दोगी जिसने अपने लाड प्यार से सोने रूपी दाने खिला खिला कर तुम्हें बड़ा किया, पाला, पोषा? क्या तुम उस प्रेमी को भी दुख दोगी जो घोड़े पर सवार होकर तुमसे विवाह करने के लिए आ रहा है? बच्ची उत्तर देती, मदर माइन, ए मेरी माँ, टू द वाइल्ड फॉरेस्ट आई एम गोइंग। मैं वाइल्ड फॉरेस्ट की ओर जा रही हूँ, मैं जंगल की ओर जा रही हूँ। वेयर अपॉन द चंपा बोझ, जहाँ पर चंपा की शाखाओं पर द चंपा बर्ड्स आर ब्लोइंग, चंपा की कलियाँ खिलकर लहरा रही हैं। टू द कोयल हॉन्टेड रिवर आइल्स, जहाँ द्वीप समूह की नदियों के पास कोयल कू कू की आवाज करती हैं, पूजती हैं। वेयर लोटस लिलीज ग्लिसन, जहाँ कमल और लिली के पुष्प चमकते हुए दिखाई देते हैं। द वॉइसेस ऑफ द फेरी फॉक आर कॉलिंग मी, मुझे परियों के समूह की आवाज़ें पुकार रही हैं। ओ लिशन, अरे आप भी सुनिए माँ, मुझे परियों की आवाज़ें पुकार रही हैं। और थर्ड स्टेंजा, पुनः माँ फिर समझाने की कोशिश करती है अपनी बच्ची को और कहती है, हनी चाइल्ड, द वर्ल्ड इज फुल ऑफ प्लेजर। ए प्रिय बच्ची, द वर्ल्ड इज फुल ऑफ प्लेजर माने आनंद। द ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स एंड सैंडल सेंटेड लेजर। ब्राइडल सॉन्ग्स वैवाहिक गीत, क्रेडल सॉन्ग्स पालना के गीत, एंड सैंडल सेंटेड लेजर, सैंडल मीन्स होता है चंदन, सेंटेड माने सुगंधित, लेजर माने फुर्सत, चंदन के समान सुगंध देने वाला फुर्सत। योर ब्राइडल रॉब्स आर इन द लूम, ब्राइडल वैवाहिक, रॉब्स माने वस्त्र, आर इन द लूम, लूम जिस पर वस्त्र बुने जाते हैं उसे लूम कहते हैं। सिल्वर एंड सैफर्न कलर, सिल्वर एंड सैफर्न ग्लोइंग, सिल्वर माने चांदी, सैफर्न माने केसरिया, ग्लोइंग माने चमक, वस्त्रों के रंग, उनकी चमक सिल्वर और सैफर्न कलर की। योर ब्राइडल केक्स आर ऑन द हर्थ, हर्थ माने भट्टी, चूल्हा, ब्राइडल केक्स विवाह में पकने वाले, बनने वाले व्यंजन। ओ वेदर आर यू गोइंग, वेदर मीन्स कहाँ, वेयर। अर्थ देखते हैं, हनी चाइल्ड द वर्ल्ड इज फुल ऑफ प्लेजर। माँ कहती है बच्ची से, प्रिय बच्ची ये संसार आनंद से भरा हुआ है। आप ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स एंड सैंडल सेंटेड लेजर, वैवाहिक गीतों से, पालने के गीतों से और चंदन के समान सुगंधित फुर्सत से ये संसार आनंदों से भरा हुआ है। योर ब्राइडल रॉब्स आर इन द लूम, तुम्हारे वैवाहिक वस्त्र
हथकरघे में हैं, अर्थात बुने जा रहे हैं, बुनकर के यहाँ हैं। सिल्वर एंड सैफर्न ग्लोइंग, उन वस्त्रों में श्वेत और केसरिया रंग की चमक है। योर ब्राइडल केक्स आर ऑन द हर्थ, तुम्हारे विवाह का बनने वाला व्यंजन या केक भट्टी पर है। ओ वेदर आर यू गोइंग, अरे बच्ची तुम कहाँ जा रही हो। और अब बच्ची अंतिम स्टेंजा में पुनः अपनी माँ को उत्तर देती है। द ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स हैव कंडेंस ऑफ सारो, द लाफ्टर ऑफ द सन टुडे, द विंड ऑफ डेथ टुमारो, फार स्वीटर साउंड द फॉरेस्ट नोट्स, where forest streams are falling, oh mother mine, I cannot stay, the fairy fox are calling. The bridal songs, वैवाहिक गीत, and cradle songs, पालना के गीत, have condens of sorrow, condens माने लय, sorrow माने दुख, the laughter of the sun, laughter माने हंसी, sun प्रकाश सूर्य, द विंड ऑफ डेथ टुमारो, हवा, डेथ माने मृत्यु, फार स्वीटर दूर, अधिक मधुर, साउंड प्रतीत होना लगना, द फॉरेस्ट नोट जंगल के गीत, वेयर फॉरेस्ट स्ट्रीम्स आर फॉलिंग, जहाँ जलधाराएं, स्ट्रीम्स जलधाराएं, और फॉलिंग गिरना बहना, ओ मदर माइन आई कैन नॉट स्टे, मैं रुक नहीं सकती, द फेयरी फॉक्स आर कॉलिंग। अर्थ देखते हैं। द ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स हैव कंडेंस ऑफ सारो, माँ को उत्तर देती है बच्ची और कहती है ये ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स, ये वैवाहिक गीत और पालना के गीतों में हैव कंडेंस ऑफ सारो, दुख का लय है। इन वैवाहिक और पालना के गीतों में दुख का लय है। द लाफ्टर ऑफ द सन टुडे, आज प्रसन्नता का प्रकाश है। इन गीतों में आज प्रसन्नता का प्रकाश है। द विंड ऑफ डेथ टुमारो, लेकिन उनमें कल आने वाले मृत्यु की वायु बहती हुई प्रतीत होती है। फॉर स्वीटर साउंड द फॉरेस्ट नोट्स, अधिक मधुर प्रतीत होती हैं जंगल के गीत। वेयर फॉरेस्ट स्ट्रीम्स आर फॉलिंग, जहाँ पर जलधाराएं बहती हैं। ओ मदर माइन, ओ मेरी माँ, आई कैन नॉट स्टे, मैं रुक नहीं सकती। द फेयरी फॉक्स आर कॉलिंग, परियों का समूह मुझे पुकार रहा है, इसलिए मैं इस गृहस्थ जीवन में, इस सांसारिक जीवन में रह नहीं सकती, मैं जंगल की ओर प्रस्थान करती हूँ। तो आपको कैसा लगा मेरा ये वीडियो? अधिक से अधिक संख्या में सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को सब्सक्राइब करें तथा हमें कमेंट अवश्य करें।